नमस्ते दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे फार्म में ड्रिंकर और फीडर का धुलाई हो गया है और सारा कीटनाशक दवा मार के रेडी कर दिए हैं। तो चूजा आने का डेट फाइनल हो गया है। कल चूजा आने वाला है, जैसा कि आप फीड देख रहे हैं आज आ गया है। तो अभी हमारा काम है ब्रूडिंग तैयार करना। तो देखिए, जैसा कि ये बांस का किल बनाया है और ब्रूडिंग तैयार करेंगे अभी पूरा कंप्लीट। तो ब्रूडिंग बनाने के बाद हम आपको दिखाएंगे कि फाइनल कैसे बनता है। जैसा कि देख रहे हैं ब्रूडिंग मेरा तैयार हो गया है। इसमें सिर्फ पेपर बिछाने का काम बचा है, जो कि चूजा आते टाइम में